और मोहम्मद वाले बहन थे मोहम्मद सलाम। برای ظهور قیام زمان با وزی بلن سلوا जिस कूचे में गिरी थी
चलो
الله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم. سورة الحديد آیت نمبر 25. مقصد انبیاء اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ہے اور ہم آپ کی خدمت اس آیت کی روشنی میں یہ عرض کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نمبر ایک, انبیاء سارے کے سارے کس لیے آئے, یہ جاننا بہت ضروری ہے ہر مسلمان کے لیے, ہر اس شخص کے لیے کہ جو اپنے آپ مستقیم پر قائم رکھنا چاہتا ہے. انبیاء کس لیے آئے معلوم ہونا چاہیے. جب یہ پتہ چل جائے گا کہ انبیاء کس لیے آئے تو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہستیاں کے جو وارث انبیاء ہیں ان کا مقصد کیا تھا, خود بخود پتہ چل جائے گا. نمبر تین, جب انبیاء کا مقصد پتہ چل گیا, جب وارثین نے انبیاء کا مقصد پتہ چل گیا تو پھر انسان کے لیے آسان ہے راستے کا انتخاب کرنا. صحیح اور غلط راستہ پھر دونوں اس کے سامنے آ جائیں گے, کیونکہ بعض اوقات انسان کو دکھایا غلط راستہ جاتا ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ صحیح راستہ ہے, اور لوگ جو سنجیدہ نہیں ہوتے, جو سمجھداری کا مظاہرہ نہیں کرتے, جو غور فکر نہیں کرتے اور دین کی باتوں کو بس سن سنا کے اپنا لیتے, ان کا بہت زیادہ امکان ہوتا ہے اس مشکل کا شکار. وجہ کیا ہوتی ہے؟ رب تعالیٰ نے فکر سے کام لو اور پھر اس کی روشنی میں دیکھو کہ کیا اپنانا ہے اور کیا نہیں اپنانا. لیکن اکثر لوگ دین سنے سنائے طریقے سے اپناتے ہیں. اکثر لوگ, تم کیوں شیعہ ہو؟ اس لیے کہ میرے والدین شیعہ تھے, اس لیے کہ میرے دادا اجداد شیعہ تھے, ہمارا سارا محلہ شیعہ ہے, ہمارا سارا قبیلہ شیعہ ہے. یہ دلیل ہے؟ یہ دلیل نہیں. اس سے پوچھو تم کیوں مثلاً دیوبندی ہو, تم کیوں بریلوی ہو, تم کیوں اہل حدیث ہو, تو کیا جواب دے گا؟ اس لیے کہ میرے امی ابو اس مسلک سے تھے, ہمارے دادا بھی اس مسلک سے تھے, ہمارا پورا محلہ, ہمارا پورا خاندان اس مسلک سے تھا, تو میں نے بھی اس مسلک کو اپنایا, میں نے سب کو یہی کرتے دیکھا, میں بھی یہی کر رہا ہوں. یہ دلیل نہیں. اب اگر ایک بندہ, توجہ فرمائیے گا, قیامت کے دن یہ دونوں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں, قیامت کے دن یہ دونوں انسان اگر اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں اور وہ اللہ کے جو ان کے دلوں کے حال جانتا ہے, علیم بذات الصدور ہے, وہ اس سے سوال کرے کہ تم نے اس مسلک کو کیوں اپنایا, وہی والا جواب دے جو میں نے آپ کو بتایا. دوسرے سے پوچھے تم نے یہ دوسرا مسلک کیوں اپنایا, وہ بھی بالکل وہی جواب دے جو پہلے نے دیا. اب عدل کا تقاضا کیا ہے؟ اللہ کے عدل کا تقاضا کیا ہے؟ عدل کا تقاضا یہ ہے کہ جہاں اس کو بھیجے وہی اس کو بھی بھیجے, چونکہ دونوں کی روش بالکل ایک جیسی, نہ اس نے غور و فکر کیا دیکھا جانچا, نہ اس نے غور و فکر کیا دیکھا جانچا, یہ بھی اندھوں کی طرح اس راستے پہ چلا جس پر اپنے باپ دادا کو دیکھا, یہ بھی اندھوں کی طرح اسی راستے پہ چلا جس پہ اپنے باپ دادا کو دیکھا. اللہ, ہم کیا بات فرض کر رہے ہیں کہ دونوں بالکل ایک جیسے ہیں روش کے اعتبار سے, بس الگ الگ چونکہ گھروں میں پیدا ہوئے یہ اختلاف ہے, لیکن روش کے اعتبار سے, رویے کے اعتبار سے دونوں بالکل ایک جیسے ہیں. تو خدا بندے عالم کی عدالت کا کیا تقاضا ہوگا؟ جہاں اس کو بھیج رہا ہوں اس کو بھیج رہا ہوں.
क्योंकि अगर इससे कहे कि तू तो जन्नती है क्योंकि तेरा ये वाला मसलक है, और उससे कहे कि तू जन्नती नहीं है तेरा वो वाला मसलक है, तो वो तो धरना देके बैठ जाएगा कि ये तो बिल्कुल बेतरह करता है। और इस घर में ऐ अल्लाह तूने पैदा किया था इसको, और इस दूसरे घर में तूने मुझे पैदा किया था, इसके अलावा हमारे अंदर कोई फर्क नहीं है, वो भी उसी तरह चला जिस तरह मैं चला। लिहाजा अगर आप कुरान मजीद को पढ़ें तो कुरान भरा हुआ है अक्ल इस्तेमाल करने, फिक्र करने, गौर करने, तदब्बुर करने की आयत। और कुरान उस ईमान को जो बसीरत के नतीजे में, गौर फिक्र के नतीजे में इंसान ने इंतखाब और कबूल ना किया हो, उस ईमान की वैल्यू नहीं है। क्योंकि बगैर सोचे समझे इसको अपनाया है, बगैर सोचे समझे छोड़ भी सकता है इसको, सुनी सुनाई बातों से अपनाया है, कोई और सुनी सुनाई बात पावरफुल आ जाए उसके खिलाफ उसको छोड़ भी देगा, क्योंकि इसके खुद अकल से परख कर ये चीज नहीं अपनाए। आप तवज्जो फरमाएं, ये जो आयत हम आपके सामने हर रोज तिलावत करते हैं क्या बताना चाह रहे हैं? अंबिया का मकसद, वारिसीन अंबिया का मकसद, और अब मैं इंतखाब करूं मुझे कौन सा दीन चाहिए, मुझे इस दुनिया में कौन सा रास्ता अपनाना है। जब मुझे पता चल गया अंबिया और अंबिया के वारिसों का, अहले बैत अतहार का हकीकी रास्ता क्या था, वो क्या चाहते थे, कुरान ने बयान कर दिया। अब मैं देखूं कि जो मैं दीन इस्लाम को मैंने समझा हुआ है, ये वही दीन है, वही तहरीक है जो अदल क्या कायम करने के लिए आई थी। यानी आजकल के मुसलमान, मेरे आसपास के मुसलमान, मेरे शहर के मुसलमान, उन्हें परवाह ही कोई नहीं है शहर में जुल्म हो रहा है, कौम में, मसलन मुल्क में जुल्म हो रहा है या नहीं हो रहा, अरे वो अपनी अपनी पड़ी हुई है। अगर ऐसा है उसकी अकल कहेगी कि वो दीन जो नबी लेकर आए थे, वो दीन जिसके लिए इमाम हुसैन ने कुर्बानी दी थी, ये लोग उस दीन को समझते ही नहीं, तवज्जो फरमा रहे, इन्हें कोई और चीज दीन के नाम पर दे दी गई है कि इससे खेलते रहो। क्यों इसको यकीन हो जाएगा कि ये वो वाला दीन नहीं है? क्यों? इसने उस किताब से पढ़ा है कि जिससे सच्ची और हकीकत बयान करने वाली जिससे बढ़कर और कोई किताब है, और किताब है कुरान। अब ये बड़े आराम से देख सकता है कि मैं उस रास्ते पर चल रहा हूं जिस रास्ते पर अंबिया चलाने आए थे या नहीं चले। और ये मैं बार बार तकरार करता हूं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इनका रास्ता ऐनन यकीनन वही रास्ता है जो कुरान ने अंबिया का रास्ता दिया। कभी कोई सोचे भी ना कि कुरान करीम में अंबिया की जो बातें बयान की गई हैं, जो सिफात बयान की गई हैं, जो रविश बयान की गई है, जो तरीका बयान किया गया है, जो रास्ता बयान किया गया है, अहले बैत अतहार का कोई और रविश, कोई और रास्ता, कोई और तरीका हो। बस अल्लाह इस आयत में क्या फरमाता है कि बेशक हमने अपने रसूलों को भेजा मुजज़ात देकर, और उनके साथ किताब नाजिल की और मीज़ान नाजिल किया ताकि लोग अदल पर कायम, ताकि मुआशरा अदल पर कायम हो, ज़ुल्म का कायम हो। अच्छा, जब मुआशरे पर जालिम काबिज हो जाए, ज़ाहिर है काबिज वो तभी होते हैं जब ताकतवर होते हैं। फिरौन ताकतवर था, बहुत बड़ी ताकतवर फौज रखता था, अपने मुखालिफिन को बदतरीन तरीके से तशद्दुद करता था। अल्लाह ने उसके तशद्दुद का जिक्र किया है कुरान में, व फिरऔन ज़ुल और फिरऔन ज़िल औताद, वो फिरऔन के जो मेखों से, कीलों से अजाब देता था, सजाएं देता था।
यानी जो उसके मुजरिम होते थे उनको गाड़ देता था जमीन में और कीलों को उनके बदन के आजाद से गुजार कर जमीन में गाड़ और उसी हालत में छोड़ देते थे यहाँ तक कि मर जाते। ऐसा तक इसलिए करता था ताकि कोई उसके खिलाफ उठने की जुर्अत न कर सके। ये जो आप देखते हैं फिरौनी रविश, अहले बैत अतहार के सरों को काटा गया और नेजों पर चढ़ा कर और जगह जगह फिराया गया, ये किस लिए था? ये बताने के लिए था कि आज के जमाने का जो मुकद्दस तरीन फर्द था तुम्हारे नजरों में, यानी हुसैन, देखो हमने उसके साथ क्या किया, तो तुम तो सोचना भी मत कि तुम्हारे साथ कोई कमी की जाए। मस्जिद नबवी में यजीद के लश्कर का घोड़े बांधना क्या हदफ था? यह बताना हदफ था पब्लिक को, अवाम को, कि हमारी नजरों में कोई चीज मुकद्दस नहीं है। तुम्हारी नजरों में होगी, हमारी नजरों में किसी चीज का तकद्दस नहीं है। अगर हमारी हुकूमत के खिलाफ किसी ने क़याम करने की कोशिश की तो देख लो कि आप मुसलमानों की मुकद्दस तरीन जगह में भी अपने घोड़े बांध सकते हैं और वहां पर उनकी वो जो गंदगी है वो फैला सकते हैं। हम काबे के साथ क्या कर सकते हैं? ये सब किस लिए था? ताकि लोगों को इबरत आए। हुसैनियत यानी अलवियत, जो रसूलुल्लाह का रास्ता, जो मौला अली का रास्ता। इमाम हुसैन ने फरमाया था ना कि उरीदु अन आमुर बिल मारूफ अनहा अनिल मुनकर व असीर बिसीरत जद्दी रसूलुल्लाह व अबी। मैं अपने जद रसूलुल्लाह और अपने बाबा अली की सीरत पर चलना चाहता हूँ। वाज़ेह किया था। अब आप फर्क देखें कि जब ये लोग कत्ल कर, ये लोग जंग जीतते हैं, जब यजीदियत जंग जीतती है तो कायनात की मुकद्दस तरीन और काबिल एहतराम तरीन हस्तियों के साथ क्या सलूक किया जाता है? उनकी शहादतों के बाद शिया सुन्नी कुतुब में ये बताया गया है कि जब सब शहीद हो चुके तो उस लईन ने ऐलान किया कि घोड़े तैयार करो और उनकी लाशों पर घोड़े दौड़ाओ। किस लिए? इनाम ज्यादा मिले। ये मेरी फाइल में ये लिखा जाए किसने मरने के बाद भी, यानी शहादत के बाद भी उनको रोंदा है ताकि खुश होकर इनाम ज्यादा मिले। ये सलूक करते हैं खवातीन के साथ, खानदान रिसालत की मस्तूरात के साथ क्या सलूक करते हैं? आप सब सुनते रहते हैं। ये नजारा है यजीदियत, यजीदियत क्या चीज है? अब जरा हुसैनवी, हुसैनियत, मोहम्मदियत, अलवियत, एक ही चीज के ये सारे नाम है, यानी असल दीन इस्लाम, उसकी झलक देखिए। जंग जमल, जंग जमल एक बरहक खलीफा के खिलाफ, एक बरहक इस्लामी हुक्मरान के खिलाफ, और अगर मैं अपने बिरादरान अहले सुन्नत की जुबान में कहूं एक खलीफा राशिद, एक खलीफा बरहक के रसूल के खिलाफ बगावत होती है। मद मुकाबिल कौन है? हजरत आयशा ज़ौजे रसूल। मुकाबिल में कौन है? हजरत तलहा सहाबी रसूल। मुकाबिल में कौन है? हजरत जुबैर सहाबी रसूल। और बहुत से मौला अली कोशिश कर रहे हैं कि बात मुज़ाकरात से हल हो जाए, जंग ना हो, बेगुनाहों का खून ना बहाया जाए, लेकिन बिल आखिर उस तरफ से जंग का आगाज कर दिया जाता। जंग होती हजारों कीमती जाने मुसलमानों का, दोनों तरफ मुसलमान हजारों कीमती जाने बेगुनाह, बेगुनाह से मुराद ये जंग बनती नहीं थी।
हुक्म कुरान के मुताबिक खलीफा बरहक के खिलाफ बयान करने की बगावत। बाद जब जंग तमाम हुई, फतह मौला अली के लश्कर को के नसीब में आई और जमल वालों को शिकस्त हुई। अब आप फर्क देखिए, एक दफा यजीदियत जंग जीत कर क्या करती है हारने वालों के साथ, और एक दफा असल इस्लाम के वारिस जब जंग जीत जाते हैं और दूसरी तरफ मुसलमान हैं तो क्या करते हैं उनके साथ। जब जंग खत्म हो गई, तारीख इस बात की गवाही दे रही है कि मौला अली के लश्कर के बाज अफराद आए और उन्होंने मौला से आकर मुतालबा किया कि मौला माल गनीमत के बारे में क्या हो, क्योंकि इस जंग से पहले ये इस्लाम की पहली जंग है जिसमें मुसलमान मुसलमान के मुकाबले पर आए, दोनों तरफ मुस्लिम, इससे पहले ये कभी नहीं हुआ। और इंतहाई जालिम है वो लोग जो अपने आप को उलमा की शक्ल में, मुसलमानों के मुख्तलिफ मसाले के उलमा की शक्ल में पेश करते हैं, और जब हजरत अली की खिलाफत के जमाने का जिक्र आता है तो ये कहना शुरू कर देते हैं कि हजरत अली की खिलाफत फितनों का दौर, और गोया कि इल्जाम फितनों का हजरत अली पे लगा रहे होते हैं, हालांकि सारे फितनों का इल्जाम नहीं बल्कि हकीकत में जिम्मेदार कौन है, दूसरे लोग जो मुकाबले पर आए। और ये इतने बड़े जालिम है कि जिसके बारे में रसूलुल्लाह ने गवाही दी है सही सही सनद रिवायात में कुतुब अहले सुन्नत में मौजूद है कि रसूलुल्लाह ने मौला अली के बारे में गवाही दी थी अपनी जिंदगी में कि जितनी भी जंगें अली करेगा अपने सहाबा से कहा था खिताब करके, जितनी भी जंगें करेगा तुम्हारे साथ बरहक होगा, वो हक पे होगा। ये सही सनद रिवायात मौजूद है। अव्वल तो इन रिवायात के बाद किसी को अली से जंग करनी ही नहीं चाहिए थी। आपको पता है इसी जंग जबल के आगाज से पहले मौला ने पैगाम भेजा हजरत जुबैर को कि मैं आपसे मिलना चाहता हूं। हजरत जुबैर आ गए, मौला ने फरमाया कि आपको याद है एक दफा आपने रसूलुल्लाह से मेरे बारे में बात की थी और रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि अली ऐसा नहीं है, लेकिन जुबैर तुम उस दिन से बचना, एक दिन आएगा कि जब तुम अली के हक में जुल्म करोगे। तुम्हारा ने फरमाया कि जुबैर आज वही दिन, और जुबैर को वो बात समझ में आ गई और जुबैर ने जंग लड़ने का इरादा तर्क कर दिया। दास्तान कभी ना यानी रसूलुल्लाह अपनी जिंदगी में मौला अली अलैहिस्सलाम की तमाम जंगों के बारे में बता के गए थे, गवाही देकर गए थे अपनी सच्ची और पाकीज़ा जुबान से कि अली अपनी जंगों में बरहक होते। तो किसी को अली से जंग करनी नहीं चाहिए। और आज के जो अपने आप को उलमा कहते हैं और इन फितनों का ब्लेम और इल्ज़ाम मौला अली पर लगाते हैं, ये उसी फिक्र के पैदा करता था। एक सवाल पढ़िए मुहम्मद वाले, जब आते हैं मौला अली के लश्कर के लोग, इस्लाम ये है, और आकर मुतालबा करते हैं कि मौला ये जंग हार गए। पहले जब भी जंग होती थी एक तरफ मुसलमान दूसरी तरफ मुशरिक काफिर होते थे, और जब जंग जीत जाते थे मुसलमान उनके जो माल होता था माल गनीमत होता था, मर्द गुलाम होते थे, कैदी बन जाते थे, औरतें कमीजें बन जाती थी, मगर ये कि कोई आकर उनके पैसे पे करके फिदिया देकर छुड़वा के मुख्तलिफ अकाम। अब क्या करें, ये पहली जंग है जिसमें मुसलमान का मुकाबला मुसलमान, जब मुसलमान जीत जाएंगे जो ग्रोह जीत जाएगा वो हारे हुए के साथ क्या सलूक करेगा। जब ये मुतालबा किया गया मौला अली से, मौला अली की अजमत देखिए, फरमाया कि ये हमारे भाई हैं, इख्वानुना बगौ अलैना, ये हमारे भाई हैं जिन्होंने हमारे खिलाफ बगावत किया।
कोई पहले गनीमत नहीं, कोई गुलाम नहीं है, कोई कनीज नहीं है। जिस तरह कल हमारे भाई थे, अब फिर हमारे किसी को कुछ नहीं। हालांकि कितने बेगुनाह लोग कत्ल होने के पहुंचे। जब कुछ ने मुतालबे पे जोर दिया तो मौलाना ने क्या फरमाया? मौलाना ने फरमाया, अच्छा ये बताओ कि रसूलुल्लाह की जौजा हजरत आयशा को कौन अपनी कनीज बना के लेके जाएगा माल गनीमत? सबने सर झुका, मौलाना फरमाया कोई कनीज कोई गुलाम आजाद। ये है हुसैनियत। ठीक है, जंग होगी हार गए खत्म। और यजीदियत को देखो, जंग में शहीद कर दिया रसूल पाक के खानदान को, उनके बच्चों को, उनके असहाब को, तब भी इनके खून की प्यास नहीं बुझी। कभी उन पाकीजा बदनों पे घोड़े दौड़ाते, कभी सरों को काट कर नेजों पे चढ़ाते। हत्ता के रिवायात में मिलता है उस मलबून ने कहा कि उस 6 माह के बच्चे का सर ले लिया, जमीन पर नेजे मार कर। इमाम ने एक छोटी सी कब्र बनाकर दफनाया था, वहां जमीन में नेजे मार कर जनाब अली असगर की लाश को निकाला गया, उसका उनका सर तन से जुदा करके नेजे में चढ़ा दिया। ये यजीदियत फर्क है, इसलिए कि यजीदियत अपनी जात के लिए हर काम करती है और हुसैनियत अल्लाह के लिए काम करती है। हुसैनियत जाती दुश्मनियां नहीं बनाती, माफ कर देते हैं। यजीदियत माफ नहीं करती, उनकी जात का मसला होता है। उलमाए अहले सुन्नत ने लिखा जंग जमल का ये वाकया बयान करके, जब मौला अली का फरमान ये नकल किया कि अली ने फरमाया कि आजाद है सब, ये बयान करके उलमाए अहले सुन्नत ने लिखा कि खुदा रहमत करे अली इब्ने अबी तालिब पर, अमीरुल मोमिनीन पर। अगर अली ना होते और अली का ये इकदाम ना होता तो हमें कयामत तक पता ना चलता कि जब दो मुसलमानों के ग्रोह लड़े और एक जीत जाए और दूसरा हार जाए तो जीता हुआ हारने वाले के साथ क्या सलूक करेगा। अगर अली का अमल हमारे सामने ना होता तो कयामत तक हमें पता ना चलता। क्यों? इसलिए कि उसके बाद जब बनू उमैया आए, उन्होंने क्या किया हारने वालों के साथ, उनकी सीरतों के साथ, उनका बताया हुआ इस्लाम होता। कहते अली पर अल्लाह रहम करे। हिस्सा है या भूल चुके, इनको इस्लाम वो दे दिया गया है जिसके अंदर से रूह निकाल ली गई, वो इस्लाम जिससे किसी जालिम को कोई खतरा नहीं, बल्कि वो यूज कर लेता है मुसलमानों को, इस्तेमाल कर लेता है मुसलमानों को। न सिर्फ ये कि जालिम को खतरा नहीं है बल्कि जालिम इन्हें इस्तेमाल कर लेते हैं, इसलिए कि शऊर और बसीरत नहीं रखते, इस्लाम के नाम पर इस्तेमाल हो जाते हैं। एक शख्स अपने बदन पर खुदकुश बारूद से भरी हुई जैकेट बांधता है और आकर मुसलमानों की एक इबादत गाह में आकर धमाका कर देता है, उसे क्या बताया गया? सीधा जन्नत में जाएगा? नहीं जाएगा, क्योंकि ये फैसला शऊर और बसीरत वाला नहीं है। जिनको मारने जा रहे हैं उनसे पूछा पहले, उनके इंटरव्यू किए, वो क्या लोग हैं, मुसलमान है या मुसलमान नहीं है? सिर्फ एक बात सुनी, बार बार सुनी, बार बार सुनी, ब्रेन वॉश हो गया और ये हरकत कर रहा। कुरान ने फिक्र करने पर, अकल इस्तेमाल करने पर, बसीरत अपनी बढ़ाने पर शिद्दत के साथ ताकीद की, इस हद तक तवज्जो फरमाएं, इस हद तक के कुरान में
इस्लाम में सबसे जो मुकद्दस कलाम है, सबसे इम्पोर्टेंट कलाम है, सबसे ऑथेंटिक मोतबर कलाम है, उसका नाम कुरान। इस कुरान में अल्लाह तबारक व तआला अपनी आयात के बारे में क्या कह रहे हैं मुसलमानों से, देखिए ईमान वालों से, अल्लाह के बंदों की हकीकी मोमिनों की निशानियां बयान करते करते अल्लाह तबारक व तआला उनकी एक निशानी ये बयान करता है, क्या फरमाता है, वइदा ज़ुक्किरु बिआयाति रब्बिह, जब मेरे बंदों को, जब उनको उनके रब की आयात से नसीहत की जाती है, यानी उनको आयात पढ़कर सुनाई जाती है, आयात के जरिए उनको नसीहत की जाती है, तो भी बगैर अकल इस्तेमाल किए भी अपना लेते। वइदा ज़ुक्किरु बिआयाति रब्बिहिम लम यख़िर्रु अलैहा सुम्मन व उम्याना, उन आयात पर भी बहरे और अंधे बन के नहीं गिरते। होता है ना, ऐसे एक बंदे ने बात की, वाह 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 क्या बात हो की सुबह, तो पूछे क्या बात की, पता ही नहीं, बाहर निकल के पूछो, आज बहुत जबरदस्त मजलिस सुनी हम, अच्छा क्या कहा उन्होंने, याद नहीं मुझे, लेकिन मजा बहुत, मजा लेने आते हैं, सीखने की जगह है, दर्सगाह है, दानिशगाह है, इस दुनिया की बेहतरीन दानिशगाह, इससे पास होकर निकलने वाला, इस दर्स, इस निसाब को पढ़ लेने वाला, हकीकतन जो पढ़े और उसके मुताबिक अमल करे, हकीकतन जन्नती, कोई शक नहीं सकता, लेकिन पढ़े समझे अकल और शऊर, अक्सर लोग दुनिया के मामलात में बड़े समझदार होते हैं, लेकिन दीन के मामलात में अकल इस्तेमाल करने से भी डरते हैं, क्यों, आगे इतना मुकद्दस बना दिया गया है कि खुदा का रास्ता मैं सोचूं तो कहीं ना घुबराए। अल्लाह फरमा रहा है मेरी आयात पर भी अंधे और बहरे होकर नहीं गिरते, अकल और शऊर इस्तेमाल करते हैं, बसीरत से देखते हैं। लेकिन दो चीजें फंस कर, एक चीज वो है कि आप उसे सिलेक्ट करते हैं, कोई तारीफ करता है आप उठा के खरीद लाते हैं, आपको पहचान ही नहीं है असली माल और नकली माल, एक नंबर के है, दो नंबर के है, तीन नंबर के है, दस नंबर के है। आप एक दुकान पर गए, उस दुकानदार ने कहा खुदा की कसम तुम हमारे मुसलमान भाई हो, ठीक है, आपकी किस्मत अच्छी है जो आज आप आ गए हो, ये आखिरी मेरे पास पड़ा हुआ था, तुम्हें मैं दे रहा हूँ और दे रहा भी सस्ता हूँ। आप उसकी बातों से इतना इंप्रेस होते हो, ठीक है, कुछ कुछ उठा के ले आते, जब घर आते हो तो आपको क्या पता चलता है, एक तो माल दो नंबर है, ऊपर से बहुत महंगा भी, एक नंबर से भी ज्यादा कीमत तो नहीं है, आपके क्या सकते, क्यों, क्यों आपके साथ, आपको एक और दो और तीन नंबर के फर्क का पता नहीं था। लेकिन जो उस चीज को समझता है उसके सामने दस बंदे भी कसमें खा के तारीफ करें कि ये जो माल हमारी दुकान पर पड़ा ऐसा माल ही कोई नहीं है, तो वो कहेगा कि बच्चा गलत टाइम जाया कर रहा है, इस मामले में मैं जानता हूँ तुम्हारी बातों से नहीं, मुझे पता है कि दोनों नंबर बात है, मुझे पता है ये मिलता कहाँ से, ये बना कहाँ पर है, इसकी एक्चुअल कीमत क्या है, ये फ्रॉड किसी और के साथ है, ऐसा होता नहीं, कौन करता है, जिसको उस चीज की शनाख्त हो, दीन भी ऐसा है, दीन भी ऐसा ही, जब तक हम ये काम नहीं करते। अब यहाँ पर मैं एक इम्पोर्टेंट, एक बहुत ही अहम मौजू की तरफ, खास तौर पर बिलखसूस जो हमारे नौजवान नौजवान बैठे हैं, हम सब शामिल हैं, बहने भी हमारी गौर से सुने, बेटियाँ और जो इधर बैठे हैं वो भी नहीं है, ये बात नहीं, तवज्जो के साथ सुनो। पूरी दुनिया में और दुनिया के साथ साथ हमारे मुल्क में और बिलखसूस मिसाल के तौर पर, चूंकि अभी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं आपके अपने शहर, नौजवानों को दीन से बेजार करने का एक सिलसिला जारी है, नौजवानों को, बच्चों को, बच्चियों को मुख्तलिफ तरीकों से दीन इस्लाम से, अपने मजहब से, अपने दीन से
बेजार करने का एक सिलसिला जारी है। क्यों बच्चे इस शैतानी प्रोग्राम से मुतासर हो जाते हैं, इसका शिकार हो जाते हैं? वो मुख्तलिफ तरीकों से सवाल बनाकर, एतराज बनाकर इस्लाम के बारे में जहनों में डालते हैं, ये क्यों मुतासर है? इसलिए मुतासर होते हैं कि वो जो इनके अपने जहनों में जो अकायद है और जो इनका अपना ईमान है, वो एक मजबूत दरख्त की तरह नहीं बना होता। वो ईमान अक्ल और बसीरत और शऊर के नतीजे में कबूल किया हुआ ईमान नहीं होता, पैदा हुआ हुआ ईमान नहीं होता। सुनते रहे, सोचा नहीं और फिक्र नहीं। एक शैतान का चेला आता है किसी दोस्त की शक्ल में, किसी टीचर की शक्ल में, किसी अहल मोहल्ला की शक्ल में, और वो आकर उसके कान में वसवसा करता है, कैसी बात करता है कि जिसका जवाब उसके पास नहीं है। और जब उसको जवाब नहीं मिलता तो आहिस्ता आहिस्ता दीन की बाकी चीजों में भी, बाकी उसके अफकार और अकायद में भी क्रैक्स आने शुरू हो जाते, दराड़े पड़ने शुरू हो जाते। क्यों? इसलिए कि इमारत ही कमजोर बनाई गई थी, इमारत ही ठीक नहीं बनाई गई थी। दो लफ्ज ईमान की दो किस्में आपकी खिदमत में अर्ज करने लगा हूं, इन अल्फाज को याद कर लीजिए। लेकिन उससे पहले ये बता दूं कि जो मैं लफ्ज बोलने लगा हूं वो है तकलीद, तकलीदी ईमान। लेकिन इस तकलीदी ईमान से आपका जहन फुरुआत दीन में होने वाली तकलीद की तरफ न जाए। जब मैं कहूंगा तकलीदी ईमान तो मेरी मुराद क्या होगी? उसूल दीन में तकलीद। आपको पता है उसूल दीन यानी अकायद, कौन कौन से अकायद? तौहीद, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, अदल, नबुव्वत, इमामत और महाद या क़याम, ये पांच। इन्हें हम क्या नाम देते हैं? उसूल दीन। उसूल अरबी का लफ्ज है, असल की जमा है, असल कहते हैं जड़। दरख्त का तसव्वुर कीजिए, अरबी में दरख्त की जड़ों को क्या कहते हैं? उसूल। जिस दरख्त की जड़ें कमजोर हो या जड़ें मुर्दा हो या जड़ें हो ही ना, उस दरख्त की हालत क्या होगी? जब भी आपको सरसब्ज और शादाब फल देने वाला दरख्त जिसके ऊपर फल लगे हुए नजर आएगा, ठीक है, आपको खुद ब खुद आइडिया हो जाएगा कि इस दरख्त की जड़ें सेहतमंद और अपना काम कर रही है। इस दरख्त को आराम से उखाड़ा नहीं जा सकता, ये जिंदा दरख्त है, फलने फूलने वाला दरख्त है। इसके फल बता रहे हैं, इसके पत्तों का सब्ज रंग बता रहा है, इसकी शाखों की तरोताजगी बता रही है कि जिंदा है। अगर जड़े काम करना शुरू, अगर जड़े कमजोर होना शुरू हो जाए, उसका असर क्या? पूरे दरख्त पे असर, उसका फल सही नहीं होगा, उसकी शाखें ताकतवर सही नहीं होगी, उसके पत्ते सही नहीं होंगे। और अगर जड़े बिल्कुल खत्म हो जाए, डेड हो जाए, ऊपर से दरख्त भी डेड हो जाएगा, दरख्त का खंडर रह जाएगा, खुश तना खोखला वो बाकी रह जाएगा, जैसे बाज दरख्तों को देखते हुए अगर जड़े ना हो। तो ये दरख्त, अगर हम इस्लाम को तशबीह दें एक दरख्त के साथ, तो उसूल दीन यानी इस्लाम की जड़ और फुरू फेरे बा
ये जमा है फर्क की, फेर आइन। फर्क जब असल के मुकाबले में आता है, असल यानी जड़, फर्क यानी शाख, शाख फारसी वाले में उसी होता है, उर्दू वाले दरख्त की शाख ब्रांचेस, ठीक है। अगर उसूल दीन इंसान ने पूरी बसीरत के साथ मुहकम तरीके से मजबूत तरीके से नहीं बनाए, वो जो ऊपर नजर आ रहा है इस्लाम का दरख्त, वो खोखला है, वो फल नहीं देगा, उसके पत्ते से सब शादाब नहीं होंगे, उसे आराम से उखाड़ा जा सकता है। कोई अगर उसको उखाड़ना चाहे, उसको ज्यादा जोर नहीं लगाना पड़ेगा, जड़ों वाले दरख्त पर जोर लगाना पड़ेगा। बस अब जो मैं कह रहा हूं, दो लफ्ज सुन लीजिए, एक है तकलीदी ईमान और एक है तअस्सुबी ईमान। वो ईमान कि जो तकलीद की बिना पर मैंने अपनाया है, या वो ईमान कि जो तअस्सुब की बिना पर मेरे अंदर पैदा हो। ये दोनों बातें हैं। हकीकी ईमान कौन सा है कि जो मेरे अंदर पैदा हुआ है अक्ल और शऊर और बसीरत के नतीजे, यानी मैंने चीज को देखा परखा और मैंने कहा कि ये बेहतरीन प्रोग्राम है कि जो मुझे जिंदगी गुजारने के लिए सूट करता है, ये हक मैंने देखा परखा, अक्ल इस्तेमाल की। तो कुरान कहता है, कुरान जब भी बात करता है मसलन अफला तअक्लून, क्या तुम अकल इस्तेमाल नहीं करते। या कुरान की तारीफ में फरमाया मसलन किताब अंजलनाहु इलैका मुबारकुन, ये एक किताब है, एक ऐसी किताब है जिससे ऐ रसूल हमने आपकी तरफ नाजिल किया है, बाबरकत मुबारकुन, बरकात से भरपूर ये किताब है। किस लिए नाजिल किया है? लियदब्बरू आयात। अब गौर कीजिए कि ताकि इसकी आयात में तदब्बुर करें, गौर करें, फिक्र करें। ये नहीं कि हमने नाजिल कर दिया बस कबूल करो, ठंडे से कबूल करो, नहीं। हमने इस कुरान, इस बाबरकत किताब को नाजिल किए ताकि लोग क्या करें इस पर, लियदब्बरू आयात, ताकि मक्स इस्तेमाल, ताकि तदब्बुर किसे कहते हैं, गौर फिक्र करें, गौर फिक्र करें, ठीक है, इसे कहते हैं तदब्बुर। लियदब्बरू आयात, ताकि इसकी आयात में तदब्बुर करें, और फिर नतीजा क्या निकले इस तदब्बुर का, वलियतदक्कर उलुल अल्बाब, और ताकि इस तदब्बुर के नतीजे में साहिबान अक्ल नसीहत हासिल करें, तज़क्कुर हासिल करें, उनको बात समझ में। लेकिन रास्ता क्या बताया, गौर व फिक्र के जरिए से। वो ईमान जो गौर व फिक्र के जरिए पैदा होता है, वो बहुत कीमती होता है उस इंसान के लिए। और वो अब आ जाए तकलीदी ईमान की तरफ। फिर अर्ज कर, तकलीद से मुराद फुरवात दीन वाली तकलीद नहीं है, वो ऐन अक्ल है। जैसे आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको दवाई देते हैं, आपको तो नहीं पता, फिर आप दूसरी दवा जाते हैं, हफ्ते के बाद वो दवाई चेंज करता है, क्योंकि आपको पता है कि डॉक्टर है, लिहाजा उसके कहने पर आप जो बता रहा होता है उसका आप उसको फॉलो करें। बस फुरू दीन वाली तकलीद को जो बराज रुजान की जाती है उसको निकाल दें। नमाज कैसे पढ़नी है, रोज़ा कैसे रखना है, हज के मसाइल के हैं, खरीदो फरोश के मसाइल के हैं, ये फुरुआत नहीं है, ये उसूल नहीं है। उसूल दीन में किसी बड़े से बड़े मुज्तहिद की तकलीद भी बातिल। अगर बड़े से बड़ा कोई मुज्तहिद कहे कि उसूल दीन में मेरी तकलीद करो, वो बातिल। उसूल दीन अक्ल से इंसान दलील से कबूल करे, क्योंकि ये चीज ज्यादा राइज नहीं है हमारे मुआशरे में, लिहाजा ईमान की हालत, अकायद की हालत पतली होती है, और जब कोई
दहरिया, जब कोई मुलहिद, जब कोई एथियस, जब कोई सेकुलर आकर हमला करता है शैतानी तरीके से, किसी बच्चे के दिमाग में वसवसा डालता है, किसी बच्ची के दिमाग में वसवसा डाला जाता है, तो उसकी दीन की इमारत लरजने लगती है। क्यों? इसलिए कि मजबूत बुनियादों पर तामीर नहीं की गई। अगर मजबूत बुनियादों पर तामीर होती तो न सिर्फ उसमें दरार नहीं पड़ती बल्कि वो डिफेंड कर सकती है, वो शुभहात का जवाब दे सकता है, शुभहात का जवाब दे सकता है। तकलीदी ईमान क्या है? आप किसी बंदे से पूछे किसको नबी मानते हो, कहते हैं अल्लाह के आखिरी नबी को नबी मानते हो। मानता भी है, ऐसा नहीं कि ईमान नहीं है, ऐसा नहीं कि उसका ईमान नहीं, ईमान है, कलमा पढ़ता है, दिल से पढ़ता है, लेकिन ईमान ईमान तकलीदी है। पैदा हुआ, माँ को देखा, बाप को देखा, चाचा को देखा, दादा को देखा, फलां देखते थे, फिर दोस्तों को देखा, महल्ले को देखा, देखा दिखाई का ईमान दिल में पैदा हुआ। दूसरे को देखा, दूसरा कुछ और कर रहा है, हमें क्या, जो हम कर रहे हैं वो ठीक है, जो दूसरा कर रहा है वो गलत है, जो हम कर रहे हैं वो ठीक है, इसे कहते हैं तअस्सुब। तअस्सुब का मतलब क्या है? कुरान के लिए, कुरान के अंदर इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ है हमीयत, हमीयत जाहिलियत, जहालत की हमीयत, यानी जहालत का तअस्सुब। तअस्सुब क्या है? तवज्जो करो, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जिसके दिल में तअस्सुब होगा अल्लाह उसको मक्का के मुशरिकों के साथ मशहूर करेगा। क्योंकि तअस्सुब इस्लाम की तालीमात नहीं है, तअस्सुब इसकी तालीमात है जाहिलों की, जो इस्लाम से पहले था। हमारा कबीला है, तअस्सुब क्या होगा? ये मेरे कबीले का आदमी है, ये मेरे खानदान का आदमी है, इसने अगरचे जुर्म किया है लेकिन मैंने इसी की हिमायत करी, ये जालिम है अगरचे लेकिन क्या करूं, मेरे खानदान के मुझे इसकी हिमायत करनी है। और वो दूसरा अगरचे मजलूम है लेकिन चूंकि दूसरे खानदान के मुझे उसकी मुखालफत करनी, इस्लाम इसकी इजाजत देता है। बहुत सारे मुसलमान यही काम करते, मर्द है मुसलमान बहुत काम, ठीक है, वो ये बात मैं करता हूँ तो कुछ लोग कहते हैं कि सारे लोग तो करते हैं, हाँ कौन सी इस्लाम की बात कर रहा हूँ, अगर मेरे भाई ने अपने भाई को सपोर्ट करूँ तो क्या जिसको मेरे भाई ने खत्म कर दिया उसको सपोर्ट करूँ? ये जुमला बता रहा है कि इसके दिल में वो ईमान नहीं है जिसको कुरान ईमान कहता है। कैसे? तो कुरान क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए उनको अल्लाह गाइड करता है। क्या करो? अगर ईमान है तुम्हारे अंदर, कूनू कव्वामीन बिल्किस्त, अदल व इंसाफ को कायम करने वाले बनकर खड़े हो जाओ, शुहदा अलिल्लाह, अल्लाह के लिए गवाह बन जाओ। आप देखो चराग लेकर ढूंढो कैसा मिलेगा, अल्लाह के लिए अदल को कायम करने। अंबिया का मकसद क्या था? तो यकूम अन्नासु बिलकिस्त, अब अल्लाह मोमिनों से कह रहा है कूनु कवामीन बिलकिस्त, इस किस्त को, इस अदल को कायम करने वाले बन जाओ। कैसे कायम होगी? शुहदा अलिल्लाह, अल्लाह के लिए गवाही देने वाले, सच्ची गवाही देने वाले खुदा की खातिर बनो। किसके खिलाफ हो? अगरचे वलौ अला अनफुसिकुम, अगरचे ये गवाही तुम्हारे अपने खिलाफ है। कोई देता है? नहीं। अबिल वालिदैन, जिस अल्लाह ने फरमाया कि अपनी तौहीद के साथ वालिदैन के एहतराम का जिक्र किया, वही अल्लाह कह रहा है अगर तेरे बाप ने, तेरी माँ ने जुर्म किया है और तुझे मालूम है, तुझसे गवाही तलब की गई है, अल्लाह के लिए सच्ची गवाही, जिस अल्लाह ने कहा था एहतराम करना, वो ये अल्लाह कह रहा है कि हक की गवाही भी
ولو على انفسكم اگرچہ وہ گواہی تمہارے اپنے خلاف اب الوالدین تمہارے والدین کے خلاف ہو تمہارے رشتہ داروں کے خلاف ہو دو یہ قرآن ہے یہ قرآن ہے یہ اصل اسلام ہے اس کا اصلی چہرہ ہے اس کا اصل ذائقہ ہے ہم اگر نہیں کرتے ہم نہیں کرتے نہ یہ کہ قرآن اسلام بدل گیا ہمارے نہ کرنے سے دنیا کے سارے مسلمان سارے سنی سارے شیعہ اکٹھے ہو جائیں اور کہیں قرآن کی اس آیت کا حکم چینج کر دو یہ سارے کے سارے بدبخت ہو جائیں گے قرآن کا ایک بھی حکم چینج لا مبدل لکلمات لا تبدیل لکلمات اللہ کے کلمات کو تبدیل کرنے والا کوئی نہیں کیوں ہم ایسا کر رہے ہیں روٹین میں اس لیے کہ ہم نے اسلام کو دیکھا دکھائی میں ایکسیپٹ کیا سب یہی کر رہے ہیں سب یہی کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہ کریں اس کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے یہ کہہ کر اسی گندے تالاب میں کود جاتے ہیں اس کے بغیر گزارا ہی نہیں کون ہوں گے جو کھڑے ہوں گے کون ہوں گے جو قیام کریں گے کون ہوں گے کہ جو اس دین کو اس کی مظلومیت سے نکالنے کے بارے میں کون ہوں گے وہی افراد ہو سکتے ہیں جو پہلے شعور اور بصیرت کے ساتھ اصل اسلام کا چہرہ دیں گے اگر اصل اسلام کا چہرہ نہیں پتا ہوگا تو امام حسین کی بھی سمجھ نہیں آئی ہو سکتا ہے سنی سنائی دیکھا دکھائی عقیدہ کا اظہار کرتے رہے لیکن وہ کام نہیں کر سکتے اس راستے پہ نہیں چل سکتے اس راستے پر امام حسین دعوت دے رہے تھے لوگوں کو چلنے کی اور اکثریت ان کا ساتھ نہیں تھی ایک ہستی کو وہ اپنے زمانے میں تنہا رہے اپنے زمانے میں مظلوم رہے اپنے زمانے میں اس کے یاران و مددگاران اس کو نہ ملے اور وہ دنیا سے مظلوم چلا جائے اس کے بعد آج سارے افسوس کرنے کے لیے اس سے کمپنسیشن نہیں ملتی اور آپ دیکھیں ایک امام نہیں مانا سبھی اماموں کو آپ دیکھیں تنہا ہے کیوں تنہا ہے اس لیے کہ شیطان کا پیش کردہ دین اسلام کے نام پر جو شیطان اور شیطان کے چیلے پیش کر دیتے ہیں وہ دین بہت آسان لگتا ہے لوگوں کو اس دین میں ذمہ داریاں کندھوں سے اٹھا دی جاتی ہیں رسومات بتا دی جاتی ہیں اور عام لوگوں کو جو کوئی شعور اور بصیرت والے نہیں ہوتے ان کو وہ دین آسان لگتا ہے کہتے ہیں جب ادھر سے جنت مل رہی ہے تو ادھر جا کر ٹینشن لینے کی کیا ضرورت ہے جب یہ جنت مل رہی ہے جب ایک تسبیح سے جنت ملتی ہے جب ایک فرد چھوٹا سا کام کرے جنت مل جاتی ہے مجھے تو میں کیوں ٹینشن لوں اتنے بڑے کاموں کی اس کو ٹینشن لینے والے بے وقوف لگتے ہیں اس کو ٹینشن لینے والے فسادی لگتے ہیں لوگ کہتے تھے امام حسین فسادی ہیں لوگ کہتے تھے امام حسین سمجھدار نہیں ہیں اور امام حسین سے پہلے امام حسین کے پاکیزہ ترین اور عاقل ترین اور عالم ترین والد کو کہتے تھے سمجھدار نہیں ہیں علی سمجھدار نہیں ہیں اطاعت خود نہیں کرتے تھے علی کی اور وہ جب اپنی چالاکیوں سے دوسری پارٹی کامیابیاں لیتی تھی ان کے لوگ ان کی بات مانتے تھے اور علی کے والے اپنے آپ کو کہنے والے ان کی بات نہیں مانتے تھے اور جب پھر ظاہر طور پہ کامیابی نہیں ہوتی تھی تو کیا تبصرہ کرتے تھے بیٹھ کر کہ علی بہادر تو ہے لیکن سمجھدار نہیں عقل مند نہیں نجم البلاغہ میں مولانا نے فرمایا کہ تم نے مجھے اتنا گرایا ہے کہ آج لوگ میرا موازنہ امیر شام کے ساتھ کر میرا موازنہ معاویہ کے ساتھ کس نے مجھے اتنا نیچے گرایا تمہاری نافرمانیوں میں میں گرمیوں میں تمہیں کہتا ہوں نکلو جہاد کے لیے نکلو تم کہتے ہو موسم گرم بہت میں سردیوں میں تمہیں کہتا ہوں نکلو تو کہتے ہو سردی بہت تم مجھے وہ موسم بتاؤ کہ جس میں تم نکلو گے جہاد تم اونٹوں کے اس بکھرے ہوئے ریوڑ کی طرح ہو کہ جس کو اگر سامنے سے جمع کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ پیچھے سے بکھر جائے اور پیچھے سے جمع کرنے کی کوشش کی جائے تو آگے سے بکھر جاتا ہے قابو بھی نہیں آتا تو وہ لوگ اور پھر درد سے بھرا ہوا جملہ مولا فرماتے ہیں
कि लोग कहते हैं कि अली की राय पुख्ता नहीं है, और अली ये कह रहे हैं कि उस शख्स की राय क्या होगी जिसकी बात कोई ना मानता हो, जिसके लोग उसकी इताअत ना करते हो, उसकी राय क्या करें, चाहे वो दुनिया की बेहतरीन राय पेश करे, जब लोगों ने माननी नहीं है, जब लोगों ने इताअत नहीं करनी, उसकी राय का कोई फायदा भी कोई हैसियत भी नहीं रहे। ये मौला कायनात के साथ बस ईमान तकलीदी कौन सा देखा दिखा है, सोच समझ कर परख कर। तअस्सुबी ईमान कौन सा कि ये काम तुम क्यों कर रहे हो, इसलिए कि हम करते हैं दूसरे नहीं करते, कि हमारे खानदान का सेटअप, ये हमारे ग्रुप का सेटअप, यानी कोई काम करने की दलील क्या है, हमारा ग्रुप और कोई दलील, जो वो कर रहे हैं क्यों नहीं करते, इसलिए कि जो वो करें वो हमने नहीं करना, इसे कहते हैं ईमान है। ये ईमान रखता है मैंने वो काम नहीं करना, क्यों, दलील क्या है इसके पास, क्योंकि दूसरा गुरु करता है हमने नहीं करना, इसे इस पर ईमान भी रखता है, इसे कहते हैं ईमान है। तअस्सुबी कहते हैं, इसकी आपको मिसाल दे दूं कि किसी शख्स के पास कोई गया और सवाल किया जाकर कि अब किसी मौलाना के पास, मुफ्ती के पास, कि कहता है कि सजदे में, जब सजदे में जाते हैं तो सजदे में आंखें खुली रखनी होती हैं या आंखों को बंद करना होता है। अब देखिए तासुब क्या होता है, उसने कहा वो जो दूसरे मसलक वाले वो आंखें बंद करते हैं सजदे में या खोलते हैं, तो उसने कहा कि मुझे तो नहीं पता। अच्छा, क्योंकि मुखालफत उनकी ज़रूरी है, वो नहीं करना हमने जो वो करते हो, लिहाजा ऐसा करो जब सजदे में जाओ एक आंख बंद कर लिया करो एक खुली रखो, इससे क्या होगा, कन्फर्म उनकी मुखालफत हो जाएगी, इसे कहते हैं तासुब। दलील क्या है, क्यों एक आंख खोल एक बंद क्यों करनी, इसलिए कि उनकी मुखालफत करनी है। कुछ लोगों की ईमान इस तासुब की, बहुत सारे काम इस तासुब की बुनियाद पर वजूद में आए। शिया नमाजें इकट्ठी पढ़ते हैं, अहले सुन्नत नमाजें अलग अलग करके पढ़ते हैं, शिया नमाजें जोर असर इकट्ठी पढ़ते हैं, मगरिब इशा इकट्ठी पढ़ते हैं, ठीक है, अहले सुन्नत बिल्कुल अलग अलग पढ़ते हैं, शिया भी अलग अलग पढ़ सकते हैं, अहले सुन्नत में भी रसूलुल्लाह की रिवायात मौजूद है, वो भी जोर असर इकट्ठी मगरिब इशा इकट्ठी कर सकते हैं, लेकिन चूंकि अब जिदबाजी है, क्योंकि वो अलग पढ़ते हैं हमने इकट्ठी करते हैं, हमने अलग करनी नहीं, और क्योंकि शिया इकट्ठी करते हैं हमने कभी इकट्ठी नहीं करनी है, बच्चे जायज भी, इसे कहते हैं तासुब। और भी बहुत सारी इसकी मिसालें जिनको बयान करने का वक्त, बस कोशिश करें कि ईमान वो हो जो बसीरत के साथ, ताकि सही रास्ता पता हो, और इस्लाम के नाम पर अगर गलत चीज की तरवीज की जा रही है उससे परहेज किया जा सके, वरना ये इतनी खतरनाक बात है और इतनी खतरनाक हरकत है कि गलत इस्लाम के नाम पर गलत रास्ते पर चलने वाले इस कदर अंधे हो सकते हैं, इस कदर अंधे हो सकते हैं कि अपने रसूल के नवासे को इस्लाम के नाम पर शहीद कर, अपने रसूल अपने नबी के नवासे जवानान जन्नत के सरदार को कत्ल कर सकते, उनकी औलाद को, उनकी असहाब को, और यही पर दास्तान तमाम नहीं होती, इन बेशौरों की, इन बेबसीरत अपने आप को थे बेबसीरत तो समझते थे कि हम मुसलमान हैं, सबको शहीद करने के बाद भी इनका गुस्सा ठंडा नहीं होता, इनकी आग नहीं बुझती, नबी की बेटियों को दरबारों और बाजारों में फिराते हैं। ये जो आजकल हमारे सफर की तारीखें हैं, ये वो तारीखें हैं कि जब कैदियों का ये काफिला शाम पहुंचा,
एक रिवायत आपकी खिदमत में बयान करता हूँ। बीबी उम्मे कुलसूम जब दमिश्क करीब आया तो बीबी उम्मे कुलसूम जरा आगे जाकर शिमर से जाकर कहती है, शिमर मुझे तेरे साथ एक काम है। शिमर ने कहा क्या काम है? बीबी उम्मे कुलसूम शिमर से कहती है, शिमर दो काम करो, एक तो हमें दमिश्क में उस दरवाजे से दाखिल करना जहां लोगों की भीड़ ना हो, हम ना महलों की जो हमारी तरफ उठती हुई नजरें हैं उन्हें बर्दाश्त कर करके थक चुके हैं, और दूसरा काम शिवर ये करना कि ये जो हमारे प्यारों के सर नेजों पे उठा रखे हैं तुम्हारे सिपाहियों से, इनसे कहना कि थोड़ा हमसे आगे चले जाएं ताकि लोग जब सरों को देखेंगे तो हमारी तरफ नहीं देखेंगे, उनकी नजरें हमारे चेहरों पर नहीं पड़ेंगी। बस आजादारों इस लाइन के बजाय ये कि बीबी की बात सुनता बिल्कुल बरअक्स अमल किया। शाम का वो दरवाजा जिस पर सबसे ज्यादा भीड़ थी, अहले बैत रसूल को उस दरवाजे में ले जाया गया और सब नामहरमों की नजरें बीबियों के चेहरों पर पड़ती थी। एक रसूल का सहाबी है साल सायदी, उसका एक जुमला आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं, कहता है मैंने जब इस काफिले को देखा तो एक बुजुर्गवार सैयद पर निगाह पड़ी कि जिसके गले में जंजीर थी, जिसके हाथों में जंजीर थी और वो जंजीर उसके पैरों तक गई हुई थी। मैंने करीब जाकर सवाल किया क्योंकि वो मेरे नबी का, मेरे नबी की आल में से सैयद सज्जाद थे। मैं करीब गया, मैंने सलाम किया। आजादारों ये जुमला सुनना, सैयद सज्जाद ने सर उठाया और कहा कि तू कौन है जो इस दुश्मनों के शहर में हमें सलाम कर रहा है? कहने लगा मैं आपके जद का नौकर हूं, मैं साहब सायदी हूं, अगर कोई खिदमत हो तो मुझे बताइए, अगर मैं कोई खिदमत कर सकूं। आजादारों से ये सज्जाद ने एक जुमला बोला, फरमाया साहब अगर तेरे पास कोई कपड़ा है तो ये जो जंजीर मेरी गर्दन में डली हुई है, سمپل نام خو گفتہ صبح کے ساتھ پنج بجن کے بعد رجسٹریشن چھو مموت ہے موشنا یہ بر محمد والے بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیکم یا نبی اللہ سلام علیکم یا رسول اللہ سلام علیکم یا حجت اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيدة النساء العالمين، السلام عليك وعلى أولادك وأصحابك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته.